Yes, is the board paper visible? All right. नोटपैड विंडो विजिबल है जो मैंने सामने ओपन की है. दिस इज बोर्ड पेपर 2018. सो वट एवर पोर्शन ऑफ इंटरनेट एंड HTML इज हेयर वील बी डिस्कसिंग दैट. ओके, फर्स्ट फुल फॉर्म ऑफ FTP इज, यस कम विद योर आंसर्स. Full form of FTP is, yes Raina, unmute yourself. File transfer protocol. Yeah, second option, file transfer protocol. So it is second option, file transfer protocol. Okay, B, second question. In the V link, V stands for, in the V link, V stands for, yes, Janvi. Sir, visited. Yeah, it is first option, visited. Fourth. Face and size are the attribute of font, base font, heading element, both 1 and 2. Yes, Vanita. Sir, option A. Option A, font tag. Okay. Yes, Arman. Sir, option D, both 1 and 2. Yeah. It is option D, both 1 and 2. Base font or font, in dono ke same attribute hote hain, face, size and color. Then this is not in your syllabus. Okay. Yeah, let us move to the second question. Write down one advantage of e-shopping. Yes, Mishti, unmute yourself. Sir, one advantage of e-shopping is that customer can easily choose their product according to their need, and it is the fastest way of shopping without going to the market. Itne bade bade sentences likhoge na wahan pe. Convenient. Method, or you can say fast method. ठीक है, you can say next advantage is variety of brands are available. ठीक है, all right. Name any two popular web browsers. Any two popular web browsers. Yes, Ravneet. Good afternoon, sir. Very good afternoon. Two most popular web browsers are Google Chrome and Internet Explorer. Google Chrome and Internet Explorer. Very right, very correct. All right. नेक्स्ट हमारे पास ये क्वेश्चन देखो, जरा सिक्स्थ क्वेश्चन देखो, कंसेप्चुअल क्वेश्चन है. वो कह रहा है एक आपकी केमिस्ट्री की इक्वेशन है, टू डिस्प्ले अबव गिवन केमिकल एक्सप्रेशन ऑन द वेब पेज फॉलोइंग HTML कोड वॉज रिटन, बट इट इज नॉट डिस्प्लेइंग द एक्सप्रेशन इन द डिजायर्ड फॉर्मेट. Identify the fault and suggest the required correction. देखो बताओ क्या फॉल्ट है.
पहले 6CO2, 6CO2, 6H2O. यस ओके प्रभगुन यू टेल व्हाट इज द फॉल्ट. In everywhere there is written superscript, there should be SUB tag, that is of subscript. Yeah, the number is at the base. In all the equations, in all the formulas, number is at the, this is answer number 4. Number is at the base. That is below the normal line. Where we have to use subscript tag, but user has used superscript tag, which is logically incorrect. So fault is use of superscript tag instead of subscript tag. Clear? The entire reason is clear. So इसकी जो correction लिखनी है, ये सारी command लिखनी है SUB tag use करके, ठीक है, ये वाला tag use करके सारी command लिखनी है. Okay, moving to the fifth question. Name any two popular search engines. Yes, Arshin, unmute yourself. So any two popular search engines are Yahoo and Bing. Yahoo and Bing. कोई भी दो लिख लो, Google, Ask.com, AltaVista, any two. Okay. What is www? अब ये मत कहना World Wide Web. Definition पूछी है मैंने. Yes, Arman. Arman, बताओ. कहाँ चला गया? Yes, sir. Yeah, tell me what is www. Sir, www stands for World Wide Web. It is the collection of all the websites where we can find anything, or we can search anything for what we want to. Yeah. Okay, Prabhgun, you have some other meaning? Unmute yourself, Prabhgun. Yes, sir. So WWW stands for World Wide Web. It is a set of programs, standards, or protocols that allows the multimedia and hypertext files to be created, displayed, and linked on internet. It was developed by Tim Berners-Lee in 1991. Very correct definition and very complete meaning. Set of standards and protocols that allows the multimedia and hypertext files to be created, linked, and displayed on internet. Very right, very correct. Good. All right. अब ये देखो. ये match the following है. इसमें आपने क्या करना है, करेक्ट ऑप्शन को, करेक्ट ऑप्शन फ्रॉम ए टू बी मैच विद द करेक्ट ऑप्शन ऑफ बी. ओके, चलो मैचिंग शुरू करो. सोशल नेटवर्किंग साइट, दिस इज आंसर नंबर 7. सोशल नेटवर्किंग साइट. यस तान्या सर, फेसबुक. www.facebook.com. Okay, second, http skype.com. Video conferencing. Yeah, it is video conferencing. E-shopping. www.amazon.in. Amazon.in. And online SBI. E-banking. E-banking. ठीक है, क्लियर है? ऑल राइट. अब ये देखो, वो ये कह रहा है, राइट द एचटीएमएल कोड टू जनरेट द वेब पेज यूजिंग द लिस्ट एज शोन हियर. तो
आउटर लिस्ट, ये तो नेस्टेड लिस्ट है, दिस इज द केस ऑफ नेस्टेड लिस्ट। इसमें हमारा पूरा वेब पेज नहीं बनाना, सिर्फ ये वाला कोड बनाना है। तो हम लिखते हैं H2 करियर ऑप्शंस UL, क्योंकि आउटर लिस्ट में डिस्क है, डिस्क मींस UL LI मेडिकल, इसके अंदर जाइए OL, अंदर नेस्टेड ऑर्डर लिस्ट है LI मेडिसिन LI रिसर्च, ठीक है। तो ये मेरा OL बंद हो गया। उसके बाद नेक्स्ट मेरा दोबारा LI कंटिन्यू होगा। अब ये जो LI मेरा कंटिन्यू हुआ है वो अनऑर्डर लिस्ट का हुआ है, क्योंकि मैं ऑर्डर लिस्ट यहां बंद कर चुका हूं, ठीक है। तो ये हो गया हमारा इंजीनियरिंग एंड दिस इज मार्केटिंग, ठीक है। ऑल राइट, तो इसको मैं फाइनली यहां पर H2 बंद कर दूं। ओके, ऑल राइट, ओके। आई एम गिविंग यू 2 मिनट्स, ऑल ऑफ यू गो थ्रू 11th क्वेश्चन। सभी 11th क्वेश्चन को ध्यान से देखो। आई एम गिविंग यू 1 मिनट, ऑल ऑफ यू गो थ्रू द 11th क्वेश्चन एंड टेल मी योर व्यूज अबाउट द क्वेश्चन। हां जी, यस तान्या, व्हाट आर योर व्यूज? सर, लिंकिंग के बारे में पूछा है एंड एंकर टैग विल बी यूज्ड फॉर इट। फर्स्ट ऑफ ऑल तो ही विल यूज इंटरनल लिंकिंग फॉर टॉप मिडिल एंड बॉटम एंड देन फॉर दिस बटन नेक्स्ट ही विल यूज एक्सटर्नल लिंकिंग। पहला पार्ट तो हो गया इंटरनल लिंकिंग, क्यों? क्योंकि वो कह रहा है उसी वेब पेज के अंदर डिफरेंट सेक्शंस ऑफ द वेब पेज, उसने ये नहीं कहा एक्सटर्नल वेब पेज, ही इज सेइंग डिफरेंट सेक्शंस इन द वेब पेज, इट मींस दिस इज द केस ऑफ इंटरनल लिंकिंग। एंड व्हाई? बिकॉज द लिंकिंग इज डन इंटरनली विद इन द सेक्शंस ऑफ द सेम वेब पेज। लिंकिंग इज डन इंटरनली within the sections of the same web page. Additionally, tell him about the suitable tag and attribute to open another web page, second HTML, by clicking on the text next. ये कौन बताएगा? क्या कमांड बनेगी? वो कह रहा है next hyperlink पे क्लिक करके second.html का वेब पेज ओपन करना है। यस अरमान सर, वी विल स्टार्ट विद द एंकर टैग। एंकर टैग, HREF एट्रीब्यूट, इक्वल्स टू डबल कोट्स एंड सर second.html, second.html फाइल नेम एंड सर टैग क्लोज। उसके बाद हम जो भी हाइपरलिंक का नेम हाइपरलिंक इज नेक्स्ट, ये ठीक है सर, क्लियर है? ऑल राइट, देन यू हैव 13th क्वेश्चन हम कर चुके हैं पहले, ईमेल एड्रेस और यूर डी ए तो क्लियर ही है। ओके, अब इस वेब पेज पे आ जाओ, केयरफुली गो थ्रू दिस वेब पेज। I'm giving you 2 minutes. All of you go through this web page. Is it visible clearly to everyone?
Yes, please. Is the web page clearly visible? इस वेब पेज में एक नया पॉइंट है, ये देखो कॉपीराइट सिंबल यूज किया हुआ है. द सिंबल ऑफ कॉपीराइट हैज बीन यूज्ड. और बच्चों ने क्या किया था, सी को सर्कल में ड्रॉ कर दिया था. ऐसे नहीं करना. शुरू करें कोडिंग. आई ओपन अनदर पेज. HTML, head, title. What title is given? Football club. Football club. और head tag बंद कर दिया. Then is body tag. The heading of the page is blue color. ये blue color की है. Font of the entire page is Arial. Image is football. वो भी center में है image. Pages linked are. एक ही hyperlink है. Proud history. यही hyperlink है बस. Proud history. Okay. So let us go with the coding. अब उसने body का background color तो दिया नहीं हुआ. तो हम इसको white रखते हैं. Then go with the H1 heading, H1 align equal to center, font color equal to blue. Font का color, heading का color क्या कहा है, blue. And face is Arial. Okay, and heading is football club. तो ये मेरा H1 बंद हो गया और ये मैंने अपना फॉन्ट टैग बंद कर दिया. ठीक है, राइट, ऑल राइट. इमेज यूज इज football.jpg. इमेज इज इन द सेंटर. इमेज इज इन द सेंटर. व्हाट वी विल डू, हु विल टेल? इमेज सेंटर में है, बताइए क्या करेंगे हम. यस तरुणदीप. सर वी विल यूज सेंटर टैग. वेरी गुड, शाबाश. वी विल यूज सेंटर टैग सेपरेटली बिकॉज अलाइन एट्रीब्यूट ऑफ इमेज टैग डज नॉट सपोर्ट द सेंटर वैल्यू. सो वी विल यूज सेंटर टैग सेपरेटली. इमेज SRC इक्वल टू I have downloaded this image from internet. मैं वो खोलना चाहूंगा. Documents में downloaded pictures. ये रही picture football के नाम से. इसकी properties में जाना है और ये सारी properties इसकी copy, ये पूरी location copy paste करके I am coming here. और यहां मैंने नाम लिखा football.jpg. और हाइट और वेट थोड़ी कम कर देता हूं. 150 इज द हाइट एंड 150 इज द वेट. ओके, एंड आई क्लोज द सेंटर टैग ओवर हियर. क्लियर टू ऑल व्हाट आई हैव डन? ओहो, ये रही. नाउ नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन. वेलकम टू द वेबसाइट ऑफ मैनचेस्टर फुटबॉल क्लब. अब इसके बारे में उसने बताया नहीं. अब उसने कुछ नहीं बताया कि हमारा H1 है कि H2 है. तो हम क्या करेंगे, यहां पर ले रहा हूं मैं फॉन्ट टैग फेस इक्वल टू एरियल. ठीक है, आई एम टेकिंग H2 ओवर हेयर. वेलकम टू दी मैनचेस्टर फुटबॉल क्लब. ये थोड़ा मैं बोल्ड कर रहा हूं इसको. ओके, ऑल राइट. देन आफ्टर दैट
a paragraph will start. A line equal to justify. What paragraph is? The Manchester Football Club is based in the United States of America. The Manchester Football Club is based in United States of America. Welcome to the website of. Okay. And has a long and a proud history. And has a long and proud history. Ab ye hyperlink hai, dekho. Ye hyperlink hai. Kiske saath connected hai? History.html ke saath. A href equal to history.html proud history. Okay, we have several teams in various age group. We have several teams in various age groups. From kids to grown-ups. From kids to grown-ups. So there is a team to suit any player. So there is a team to suit any player. Clear? और यहां पर मेरा पैराग्राफ बंद हो गया. यहां पर मैं एक br लगा रहा हूं. This year motto. ये normal message है. इसका कोई कनेक्शन नहीं है हाइपरलिंक के साथ. दिस ईयर्स मोटो, ये अंडरलाइन टैग में था. देन वी आर द बेस्ट इटैलिक में और नेक्स्ट लाइन में बी आर italic tag, we are the best semicolon italic tag. Okay, then HR. Ab HR dekho, it is not covering the entire screen. HR size equal to 3, width equal to 90. 100 ले लो. ठीक है. अगेन बोल्ड. इफ यू हैव एनी क्वेश्चन अबाउट अस, इफ यू हैव एनी क्वेश्चंस अबाउट अस, सेंड अस अ मेल एट, send us a mail at manr@football.club football.us and bold tag closes. Again the br. Now see, बॉटम मैसेज इज ऑफ साइज 2. अब ये बॉटम मैसेज है तो यहां पर मैं ले रहा हूं H3, अलाइन इक्वल टू राइट. ठीक है, तो यहां पर मैसेज क्या है? @Manchester Football Club. पहले तो कॉपीराइट सिंबल @copy. ये दिस इज अ कॉपीराइट सिंबल.
मैनचेस्टर फुटबॉल क्लब, ठीक है, लास्ट अपडेटेड 30th जुलाई 2017 एंड क्लोज द H3, ठीक है, दैट्स इट, हो गया हमारा सब खत्म। यहां पे मैंने H2 बंद करना है ना, H2 बंद, उसके बाद यहां पर मेरा फॉन्ट टैग बंद, यहां पर मेरा बॉडी टैग बंद, यहां HTML टैग बंद। ओके, सो लेट अस सी द ब्राउजर व्यू 2018 10th बोर्ड पेपर डॉट HTML. Let us see the browser view, how it looks. ये देखो भाई, HR थोड़ा सा कवर हुआ है, ज्यादा कवर नहीं हुआ, तो हम इसको 90-100% कर देते हैं, 100%, और वी डो विद द 90%. ठीक है, क्लियर है, हम H2 अगर ना लगाएं तो ये हम यहां पे साइज दे देते हैं, क्योंकि वो बोल्ड का फीचर अच्छी तरह नहीं दिखा रहा, अब ठीक है। यहां भी वो कह रहा है फॉन्ट का साइज 2 है, फॉन्ट साइज इज 2, ठीक है, तो यहां मुझे अपना फॉन्ट टैग बंद करना पड़ेगा और ये वाला फॉन्ट टैग मुझे यहां बंद करना पड़ेगा। अब ये अलाइनमेंट राइट हो गई ना, तो यहां पे हम CSS लगा सकते हैं, यहां पे आप इनलाइन CSS लगा लो, टेक्स्ट अलाइन राइट, ठीक है क्लास, इसने राइट में किया नहीं ना उसको, फॉन्ट साइज 2 स्टाइल इक्वल टू टेक्स्ट अलाइन राइट, ठीक तो है कमांड, H3 को यहां से हटाओ, फॉन्ट टैग हमने बंद कर दिया, वो राइट में नहीं कर रहा उसको। कोडिंग इज क्लियर, एनी डाउट? एनी डाउट टू एनी चाइल्ड? All right.